सोशियोलॉजी नहीं मिल रहा। चलिए, बड़ी संक्षिप्त में, बहुत ही संक्षिप्त के अंदर एकेडमी की चार लाइन क्विक वेरी रिपीट। एकेडमी एंड अपर साइंस एकेडमी चांद्री जी ने फर्स्ट टाइम ज्वाइन किया, इनके लिए इम्पोर्टेंटली। एंड ये एकेडमी एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है एंड वेयर अवर मोटिव इज टू कीप डूइंग दी अपर साइंसेज कोर्सेज डिफरेंट डिफरेंट पद्धति पे, डिफरेंट डिफरेंट मोडालिटीज पे, ताकि हम सब लोगों का उद्धार हो, सबके सब मिलकर जीवन में आगे बढ़े, हम आगे बढ़े, हमारा परिवार आगे बढ़े, आने वाली पीढ़ी आगे बढ़े, संस्कृति आगे बढ़े, भारतवर्ष आगे बढ़े और जगत गुरु की एक बार दोबारा से स्थापना हो सके। तो हमारा उसमें एक छोटा प्रयास, एक योगदान, और इसी के संपर्क में जितने भी कोर्सेज होते हैं वो सारे कोर्सेज फैकल्टीज द्वारा, उन चुनिंदा फैकल्टीज द्वारा होते हैं जो उन सब्जेक्ट के बाद मास्टरी रखते हैं। आई मीन दोज हैव हैंड होल्ड एक्सपीरियंस ऑन दोज सब्जेक्ट्स, दे ओनली डू दी सब मोडलिटी ऑफ दी पर्टिकुलर सब्जेक्ट। तो ऐसा नहीं है वन पर्सन डूइंग एवरीथिंग, इज नॉट वन मैन आदमी काइंड ऑफ एक्टिविटी इस अकेडमी में नहीं होती। सो टुडे विद द ग्रेस ऑफ गॉड एंड आप सबके सहयोग से वी हैव अबाउट 10 प्लस एकेडमीज, 10 फैकल्टीज, सॉरी 10 फैकल्टीज इन अवर एकेडमी डूइंग दी डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स। एंड विद योर ऑल काइंड सपोर्ट दैट मे बी इन अ कमिंग फ्यूचर वी विल हैव अबाउट 12 फैकल्टीज वेरी सून। सो विराज जी आपका माइक ऑफ करें प्लीज। Keep your mic off unless it is required. Unless it is required, right? And academy की कुछ विशेषता very quickly short के अंदर, academy जितने भी courses करती है we always be do in such a manner that it is to be very cost effective in terms of the monetary requirements, so that हमारे participants ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा सकें। And उसी के दौरान जो हमारे regular participants होते हैं they always get the schemes of the discounts, for which we continue to do that. And jo abhi ongoing scheme chal rahi hai, that is up to July, so July is going to start it. So make sure these schemes are being availed by you, because this will be a very cost effective, because this in totality give 45% discount, 15% on the sum payment, theek hai, jo 2 mahine ka ya 3 mahine ka course hota hai, 15% referral discount and the 15% on the value of 7000 plus course. That you know that details can be shared, will be shared to you in the group again. शॉर्ट के अंदर मैंने आपको ये बताया, बट दैट सम टोटल इज 45% डिस्काउंट्स आर देयर, सो मेक यूज ऑफ इट, इट्स ए बिग डिस्काउंट्स। एंड हमारी कोशिश ये रहती है जो हमारे साथ रेगुलरली कोर्स करते हैं द मैक्सिमम द मेजर बेनिफिट्स गोज टू देम, बिकॉज़ दिस पीपल रिक्वायर मोस्ट कॉस्ट इफेक्टिव सिस्टम्स, राइट। सो एक और प्रयास है एकेडमी का एक्सपेंशन का प्लान, वी आर डूइंग इट एंड विद दैट there are the modalities which we are not doing, which we are not conducting in the academy, and academy ka apna platform. So those who have having the experience, handled practice experience in the modality jo hum academy mein nahi kar rahe hain, we welcome them. Agar koi log apni pratibha ko logo sath share karna chahta hai ya matlab apne gyan ko, apni experiences ko logo sath share karna chahta hai, to unke liye they are all welcome. And but the important thing is that you to be considered that the academy being a non-profit organization, so jo usme some clashes hota hai uske accordingly that will not meet the market, like profit center jo hota hai waise meet out nahi hoga, to ye is cheez ka consideration rakhe soch ke hi baat kiye gaye, right. So coming to the subject, aaj ka subject jibu symbols ka subject, jibu symbols or jibu symbols ka tarot card, those who going to take it, she is very special and she is a very kind hearted, she is very strong, she is very grounded personality, she is very composed, cool, composed, I mean gussa unke chehre pe jhalakta nahi hai, aata to pata nahi kahan jata, we don't know, she is to tell. And intri sabr ke sath subject ko deliver karti hai, intri patience ke sath subject ko deliver karti hai, ki samne wala ke paas koi matlab questions hi nahi rehte aur subject jo hai unke zehen mein utar jata hai, itne tasalli se subject ko deliver karti hai. But to the best of his कैपेबिलिटी शी डिलीवर द सब्जेक्ट, ऐसा नहीं है कि चार चीज सब्जेक्ट पे डिलीवर करी, चार चीज को रख लिया, नहीं दिया, व्हाट एवर शी नोज शी डिलीवर इट, दैट्स काइंड ऑफ लेडी शी इज, आई मीन आई वुड रादर से शी इज अ गोल्डन हार्ट लेडी, राइट, बिकॉज आप कुछ भी कभी भी पूछ लो, शी इज ऑलवेज अवेलेबल टू डिलीवर इट. और अपने सब्जेक्ट के ऊपर इतनी स्ट्रांग, मतलब जैसे हमने तो ताश के पत्ते ही जानते थे, टैरो कार्ड तो हमने आपको समझा टैरो कार्ड क्या होता है, तो टैरो कार्ड में इतने कार्ड होते हैं ये भी हमें नहीं पता था, ये भी इनके माध्यम से हमने समझा, इतने टैरो कार्ड की वैराइटीज है, इतने सारे मोडालिटीज हैं टैरो कार्ड के अंदर इटसेल्फ है,
कि मतलब हैट्स ऑफ टू हर। अगर टैरो कार्ड का कोई, जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर कहीं पे कोई यूनिवर्सिटी एकेडमी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन होता तो शी वुड बी द प्रोफेसर ऑफ द टैरो कार्ड्स। दैट काइंड ऑफ हैंड्स होल्ड प्रैक्टिस एंड द ज्ञान शी इज कैरिंग ऑलवेज। सो वेरी वार्म वेलकम टू हर। आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू गिव अ वेरी वार्म वेलकम टू शिल्पी शर्मा जी। शिल्पी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वेबिनार में। धन्यवाद आपके समय का और आपके टाइम का। और आई रिक्वेस्ट माई ग्रेट पार्टिसिपेंट टू गिव अ वेरी हार्ट वार्म वेलकम टू शिल्पी जी। शिल्पी जी, ओवर टू यू। Thank you so much, sir. Thank you, everyone. And first and foremost, welcome everyone. और आप सभी को आभार प्रकट करना चाहूंगी कि आप लोगों ने समय निकाला. And thank you so much, sir. Nobody would ever realize कि आपका vision और आपकी वजह से ही हम लोग इस platform पे हैं. Because you always kept into mind कि नहीं, we need to spread knowledge and whatever best we can deliver. और ये भी नहीं था कभी कि आपने इसको एज अ वर्कशॉप लिया कि आज है बस कंडक्ट हो गया वही के वही खत्म। बिकॉज इट हैज बीन मोर देन अ ईयर दैट वी आर एसोसिएटेड और कुछ पार्टिसिपेंट्स अभी भी हैं। रिपीट आप जैसे अलाउ कर देते हो और काफी बेनिफिट्स आप अपने पार्टिसिपेंट्स को एज फैमिली लेकर चलते हो। एनी टाइम दे कैन कनेक्ट, सो दिस इज फाउंड नोवेयर एल्स। थैंक यू सो मच सर एंड मैम भी, बिकॉज एडमिन तो पूरा मैम ही हैंडल करती है, मतलब शी इज द बैकबोन। एक्चुअली शी इज द बैकबोन। ट्रू, अगर एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रांग नहीं होगा तो फ्रंटलाइन एक्टिविटीज नहीं कर पाएगा। एंड दैट द एडमिनिस्ट्रेशन इज वेरी वेरी स्ट्रांग, इट्स अ पिलर। थैंक यू शिल्पी जी, थैंक यू ऑल ग्रेट पार्टिसिपेंट। हमारे जितने भी पार्टिसिपेंट है इनका बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि इनकी इनकी डिमांड से, रेगुलर इनके प्रोत्साहन से, रेगुलर इनके फीडबैक से, रेगुलर स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट जितना भी होता है उसको इम्प्लीमेंट करने की हम कोशिश करते हैं। एंड इन सबके, हम सबके एक प्रयास से, कम्बाइंड एफर्ट से वी आर एबल टू बिल्ड इट एंड वी आर एबल टू क्रैश द हाई एंड मार्केट जो इनके महंगे महंगे कोर्सेज करवाती हैं, लाइक 50,000 लैक्स ऑफ रुपीज के कोर्सेज करते हैं, जहाँ पे लोग आसानी से ज्वाइन कर लेते हैं इन दी, बिकॉज वो मार्केटिंग स्टाइल स्ट्रेटेजी ऐसी होती है, इट्स सो इन्फ्लुएंसिंग कि जैसे वो कोर्स किया तो हमने पता नहीं क्या गेन कर लिया। इट इज दैट काइंड ऑफ मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज जो आजकल विकसित हो रही है एंड पीपल गेट यूज्ड टू विद दोस एंड गेट स्टक विद दोस एंड लेटर दे कम टू नो दैट कि एक कोर्स करने से कुछ पल्ले नहीं पड़ने वाला, अनलेस यू डू समथिंग वेरी डेप्थ ऑफ इट। एंड उसके लिए दो चार पांच चीज आपको सीखनी पड़ती है, मॉडलिटी सीखनी पड़ती है, तब जाके कुछ पकड़ में हासिल होता है। तो जब तक वो चीजें समझ में आती है तब तक उनके काफी अच्छे खासे पैसे खर्च चुके होते हैं और फिर वो प्रैक्टिस कर करके बड़ा मुश्किल हो जाता है रिकवर करना भी। सो इन दोस प्रिवेलिंग कंडीशंस दैट थॉट्स कम इन माइंड की वी डू समथिंग फॉर द सोसाइटी, समथिंग फॉर द कम्युनिटी, दे लर्न टू द बेस्ट ऑफ द एफर्ट एंड विद द लीस्ट ऑफ द कॉस्ट, ताकि वो लोग ज्यादा से ज्यादा सीखे और ज्यादा से ज्यादा इसका विकास करें, ज्यादा से ज्यादा इसको स्प्रेड करें, अपने लिए जीवन में सबके लिए बेहतरी लाए और आने वाला युग जो है बेहतर बन सके। उसके लिए बहुत बड़ा कारण है क्योंकि हमने भी दोबारा से आना है, तो जितना अच्छा हम फाउंडेशन बिल्ड करके जाएंगे दोबारा हम भी उसी फाउंडेशन में वापस आएंगे, ठीक है। और जो कर्माज हम देके जाएंगे वो कर्माज हमारे को कहीं ना कहीं कमी नहीं रिपीटेशन में आएंगे। सो इट्स दैट सिंपल, वॉट एवर वी गिव बैक टू द यूनिवर्स, यूनिवर्स गिव इन मल्टीप्लिकेशन दैट टू अस। इसलिए बोलते हैं हमेशा खुश रहो और सिर्फ खुश रहो, आनंदमय कोश के अंदर जीवन जियो। आनंदमय कोश में जितना जीवन जिएंगे उतना ज्यादा आनंदमय कोश की मल्टीप्लिकेशन होगी और जिससे आप जो लोग चक्रास में एक्टिवेट काम करते हैं दे अंडरस्टैंड वेरी वेल, देन ओनली यू कैन एबल टू अचीव द हायर लेवल्स, अदरवाइज वो हायर लेवल अचीवमेंट नहीं हो पाती है। राइट, सो नॉट टेकिंग मच ऑफ टाइम, रूबी जी ने हैंडल किया। रूबी जी आप बताएं, आपने हैंडल किया लेवल? रूबी जी कहां थे, यहां पे थे अभी? ओके, शिल्पी जी ओवर टू यू प्लीज। Thank you so much, sir. Okay, so as we proceed, बहुत सारे symbols, symbolic language पहली चीज होती क्या है? Symbolic language एक ऐसी language है जो भाषा की मोहताज नहीं है। हम कई चीजें सिर्फ symbols से समझ जाते हैं, तो उसी का extension है Zebu symbols जो आज हम शुरू करने जा रहे हैं। So I'll just give you a brief up के what all are the aspects that we'll be touching in due course of time, हम कौन कौन सी चीजें इसमें cover up करेंगे। और I'll just share my screen so that everybody is able to see.
ओके अब ये जो आपके सामने फर्स्ट स्लाइड डिस्प्ले में आ रही है, इस स्लाइड में भी ज़िबू सिंबल्स को यूज किया गया है. ऑल द सिंबल्स दैट यू कैन सी इन ग्रीन, ब्राउन एंड गोल्डन कलर, दीज आर ज़िबू सिंबल्स. और आप लोगों में से कई लोगों ने ये सिंबल्स अलग अलग जगह पे बने हुए देखे होंगे पर गौर नहीं किया होगा. ये सिंबल्स आज की डेट में बहुत ज्यादा यूज हो रहे हैं. दे आर एक्सटेंसिवली यूज्ड एज हीलिंग टेक्निक्स में यूज होते हैं. ये हीलर्स यूज करते हैं, ब्लेसिंग्स के लिए यूज होते हैं, अपनी चीजें चार्ज करने के लिए यूज होते हैं. इनफैक्ट एट टाइम्स दे आर यूज्ड इवन टू अलाइन द चक्रास. सो व्हाट वुड बी कवर्ड ड्यूरिंग दिस कोर्स ऑफ टाइम. कोर्स हमारा एक मंथ का है. इट इज अ वन मंथ ड्यूरेशन कोर्स. द कंटेंट्स दैट विल बी टेकन केयर ऑफ आर इंट्रोडक्शन के ज़िबू सिंबल्स है क्या, इसकी हिस्ट्रीज, इसे यूज कैसे किया जाता है, देन सिंबल्स ऑफ एंजेलिक रिलैम्स, कौन कौन से सिंबल्स हैं ये, फिर इंटेंशन के क्या फेसेट्स होते हैं, हम किस किस माध्यम से अपनी इंटेंशन रखते हैं, फिर इसी से रिलेटेड ज़िबू एंजेलिक कार्ड्स आपको इंट्रोड्यूस किए जाएंगे, देन कैसे हम इन्हीं सिंबल्स के द्वारा, इन्हीं कार्ड्स के द्वारा गाइडेंस करेंगे, इसको एज अ हीलिंग टूल हम कैसे यूज करते हैं ज़िबू सिंबल्स को, एंड वी कैन use it for healing pains, diseases, specific body parts से. कोई चक्रा अगर आपको heal करना है तो वो ज़िबू symbols से ना सिर्फ आप symbolically healing दे सकते हैं, आप इसको grids बना सकते हैं, अपनी personalized grids बना सकते हैं. और due course of time में आप खुद देखेंगे बहुत सारी ऐसी चीजें मैंने खुद बनाई है जिससे मैं ये भाव लाती हूँ. And unknowingly, even the family members are using these ज़िबू symbols, और उनकी energies कहीं ना कहीं घर में पूरी जगह maintained है to maintain a balance. Now, there'll be different ways of using ज़िबू symbols और उनके benefits क्या क्या हो सकते हैं. So this, these are the topics that will be taken care of while we are covering the contents of the course. अब अगर हम बात करें कि ज़िबू सिंबल्स होते क्या है, तो उससे पहले एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन ये ले लेते हैं कि सिंबल्स क्या है, क्योंकि हम सिंबॉलिक लैंग्वेज में डील करने वाले हैं. तो ये एक कम्युनिकेशन का जरिया है जिनके एक ही सिंबल के कई सारे मतलब निकल के आते हैं और हर लेवल पे एक अलग मतलब है. ये सिंबल्स को साइन से डिफरेंट करता है क्योंकि साइन की एक ही मीनिंग होती है. अब सिंबल एक मार्क है जो सिग्निफाई करता है या समझाता है उस आइडिया को जिससे वो बनाया गया है. अब ये सिंबल उस आइडिया को या तो किसी ऑब्जेक्ट से जोड़ देता है या उसे आपसे कनेक्ट कर देता है या किसी रिलेशनशिप से कनेक्ट कर देता है. नाउ सिंबल्स अलाउ पीपल टू गो बियॉन्ड व्हाट इज सीन, व्हाट इज नोन और सीन बाय क्रिएटिंग लिंकेजेस बिटवीन अदरवाइज वेरी डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स एंड एक्सपीरियंसेस. हम लोगों को जो हम देख सकते हैं, बिकॉज जो हम अपने आसपास देख सकते हैं उसके भी बाहर, उसके भी ऊपर जाके अगर लिंक बनाना है तो उसमें हम सिंबल्स यूज करते हैं. ह्यूमन कल्चर्स में सिंबल्स यूज होते हैं अलग अलग आइडियाज को डिपिक्ट करने के लिए, सोशल स्ट्रक्चर्स को, एस्पेक्ट्स को, स्पेसिफिक कल्चर को. और हर सिंबल का एक मीनिंग होता है और एक कल्चरल बैकग्राउंड है. अब सिंबल का मीनिंग जो है वो सिंबल से ही इनहेरेंट नहीं है, लेकिन कल्चर से वो आया है आगे. ज़िबू सिंबल को हम इसी तरीके के साइको सिंबोलॉजी में कंसिडर करते हैं. व्हाई इज इट साइको सिंबोलॉजी?
आज अगर मैं हीलिंग की बात कर रही हूँ, वेदर इट इज एंजेलिक हीलिंग, वेदर इट इज रेकी सिंबल और रेकी हीलिंग, तो इसमें भी मैं क्या करती हूँ, आई एम यूजिंग द साइकिक पावर्स एंड आई एम ड्रॉइंग दो सिंबल्स इन एयर, और एयर में ड्रॉ करके आई जस्ट टेक द नेम 3 times और उसके बाद मेरे हाथों से मैं वो ऊर्जा को चैनलाइज करती हूँ. So this kind of connection is known as psychosymbology. और यही हम सीखने वाले हैं इन सिंबल्स के जरिए. साइकोसिम्बोलॉजी है क्या? अब आप कहेंगे इतनी भारी टर्म मैम ने बता दी, ये टर्म है क्या? ये आप में इतनी क्षमता पैदा कर देती है कि खुद आप अपनी डेस्टिनी को कंट्रोल कर सके. ये एक कनेक्शन बना देता है एंड टीचेस यू टू कॉन्टैक्ट दैट पार्ट ऑफ द ब्रेन जिसमें सारे सीक्रेट्स हैं. ये चीज कई सेशंस में मैंने डिस्कस भी किया है कि हमारे एक तो कॉन्शियस माइंड है जो लॉजिकली हर चीज को देखता परखता है और एक्सेप्टेंस काफी प्रश्नों के बाद मिलती है. एक हमारा सबकॉन्शियस माइंड है. सबकॉन्शियस माइंड में क्या है कि हमारे पास्ट लाइफ के भी काफी सारी चीजें इसमें स्टोर्ड है और वो डाउनलोडिंग चालू हो जाती है जब हम उससे कनेक्ट करते हैं. तो ऐसे ही अगर आप एज से रिलेटेड सीक्रेट्स जानना चाहें, वेदर इट इज पास्ट प्रेजेंट और फ्यूचर, तो वो साइकोसिम्बोलॉजी के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं एंड दैट इज वेयर यू फाइंड पीस एंड पर्सनल पावर ऑल्सो. एक्चुअली ये ब्रेन की लैंग्वेज है जो कि सीखना आसान है, इसको यूज करना बहुत ही आसान है एंड इट इज इजी टू डेवलप. द ग्रेटेस्ट सोर्स ऑफ ह्यूमन साइकिक पावर जो कि एक ह्यूमन बीइंग डिस्कवर कर पाया, दैट वाज बाय द मेथड ऑफ साइकोसिम्बोलॉजी. बायोलॉजिकली अगर देखा जाए तो हमारे ब्रेन का जो लेफ्ट हैंड साइड है वो कॉन्शियस है, रैशनल ब्रेन है जो लॉजिकल थिंकिंग पे डिपेंडेंट है, और राइट हैंड साइड हमारा अनकॉन्शियस ब्रेन होता है जो कि नॉन रैशनल है. राइट पार्ट जो है ब्रेन का वो काफी बड़ा है और गहरा भी है, इसमें काफी नॉलेज विजडम और पोटेंशियल है. ये अनयूज्ड रहता है, अनटैप्ड रहता है क्योंकि लोग शब्दों के माध्यम से कोशिश करते हैं कम्युनिकेट करने की, लेकिन हमारे अनकॉन्शियस माइंड को शब्द समझ में नहीं आते हैं. तो आप कैसे कनेक्ट करेंगे, आप कैसे कम्युनिकेट करेंगे अपने अनकॉन्शियस माइंड से? तो उससे कनेक्ट करने का जरिया हमें मिलता है साइकोसिम्बोलॉजी से. सो दैट इज वेयर ज़िबू सिंबल्स कम इनटू द पिक्चर. अब अगर आप हिस्ट्री देखें ज़िबू सिंबल्स की, तो इन्हें इन्वेंट किया था एक बहुत ही प्रसिद्ध हीलर थी, डेबी एल्मस्टेड, उन्होंने इन्वेंट किया था अपने हीलिंग सेशन के दौरान. एंड दिस इज अ स्टोरी, इसका अगर मैं आपको बताऊं तो उनका एक सेशन चल रहा था एंड उस सेशन के दौरान She automatically started drawing symbols. आप लोगों में से कई लोग रेकी हीलर्स होंगे या हीलिंग की कोई ना कोई मोडालिटी से जुड़े होंगे, तो आपको ये आइडिया होगा कि हम हीलिंग में अपने हाथों को यूज करके भी ड्रॉ सिंबल्स इन द एयर. अब इन सिंबल्स में इतनी वाइब्रेशंस होती है और इतनी एनर्जीज होती है कि ये आपके हाथों से निकलती है, फिर आपके हाथ एनर्जाइज हो जाते हैं, आप खुद एक चैनल बन जाते हैं. अगर आप रेकी हीलर हैं तो आप खुद एनर्जी का एक चैनल है, तभी आप दूसरों को हीलिंग दे पाते हैं. डेबी भी वही कर रही थी, वो हीलिंग दे रही थी और हीलिंग देते देते उन्होंने करीब 88 सिंबल्स बनाए. और ये 88 सिंबल्स कैसे बनाए ये किसी को भी नहीं पता. ऐसा माना जाता है कि एंजल ज़ेफ़िरलीन वो उन्हें गाइड कर रहे थे एंड शी वॉज ड्रॉइंग दोज सिंबल्स.
अब डेबी समझ नहीं पाई कि ये सिंबल्स किस चीज के हैं, तो उन्होंने, उनकी एक फ्रेंड थी, शी वॉज अ रेकी प्रैक्टिशनर लॉरा, वो लॉरा के पास गई और उन्होंने लॉरा से सहायता ली कि मैं ये क्या सिंबल्स ड्रॉ कर रही हूं, मैं नहीं समझ पा रही हूं। तो लॉरा ने उनको इसी चीज को लेके गाइड किया, फिर लॉरा उन्हें ट्रांस स्टेट में ले गई और उनसे कनेक्ट किया, एंड देन शी डिस्कवर्ड कि एंजल ज़ेफ्रेलिन उनसे एंजेलिक सिंबल्स बनवा रहे थे। अब वो एंजेलिक सिंबल्स डेबी ने स्टार्ट किया यूज करना, एंड शी स्टार्टेड यूजिंग इट इन हर डे टू डे लाइफ, और जैसे जैसे उसके रिजल्ट्स आते गए उसका यूसेज फैलता गया। सो दैट इज व्हाट वी डिराइव फ्रॉम द हिस्ट्री ऑफ ज़ीबू सिंबल्स, कि ये हिस्ट्री कहाँ से ओरिजिनेट हुई और कहाँ तक ये पहुंचे। सो लेट्स हैव अ लुक एट द स्लाइड नाउ। सो डेबी ने अपने हीलिंग सेशन में डिवाइन पावर्स से कनेक्ट किया, जिन्होंने उन्हें 88 ग्रेसफुल सिंबल्स दिए, जिनको आप यूज कर सकते हो टू एस्टैब्लिश कनेक्शन एंड डिवाइन पावर। डेबी ने इन सिंबल्स को अपनी लाइफ में यूज करना स्टार्ट कर दिया और उनको रिजल्ट्स मिलना शुरू हो गए। फिर उन्होंने इसको अपने तक सीमित नहीं रखा, वो इसे और आगे ले गई, एंड शी स्टार्टेड स्प्रेडिंग इट। सो दैट इज हाउ ज़ीबू सिंबल्स गेन्ड इम्पोर्टेंस। इन रीसेंट पास्ट ज़ीबू सिंबल्स बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी गेन करने लगे, स्पेशली हीलर्स थेरेपिस्ट के माध्यम से, और इसके दो रीजंस थे। पहली चीज, इन्हें यूज करना बहुत ही आसान है और ये बहुत इफेक्टिव है। ओके, एंड द सेकेंड रीजन बिहाइंड यूजिंग इज, आई वुड रिक्वेस्ट ऑल टू प्लीज कीप योर माइक्स ऑफ, क्योंकि फिर रिकॉर्डेड सेशन है, आप लोगों को रिकॉर्डिंग में भी प्रॉब्लम आएगी। फिर मेरा अपना कार्ड शायद बिल्लू के साथ चला गया, ऐसा लग रहा है। सोसाइटी वाला बंदा आज भी नहीं आया, लेकिन मैंने कहा मैं जाके आती हूँ एक बार। अपना ऑडियो क्यों नहीं बंद करते आप लोग? पुष्पा जी, आपको मैं म्यूट करने की कोशिश कर रही हूँ। पुष्पा जी, पुष्पा पांडे जी, प्लीज आप अपने आप को म्यूट कर लीजिए, क्योंकि आपके घर से काफी आवाज आ रही है। थैंक यू सो मच। ओके, फिर मेन रीजन ये था कि ये सिंबल्स हमारे सबकॉन्शियस माइंड को एक पॉजिटिव तरीके से प्रोग्राम करते थे, जिससे कि हम अपने हायर सेल्फ से कनेक्ट कर पाए या डिवाइन एनर्जी से कनेक्ट कर पाए। देन दे इन्फ्यूज अस विथ विजडम, पॉजिटिविटी एंड ग्रेस, कि आप अपने खुद का एक बेटर वर्जन हो जाए। सो इन अ वे दीज सिंबल्स आर ऑल्सो हेल्पिंग यू ट्रांसफॉर्म योर लाइफ। सबसे इम्पॉर्टेंट बेनिफिट जो है ज़ीबू सिंबल का, कि आप इसे एक हीलिंग मोडालिटी की तरह यूज कर सकते हैं और इसमें किसी भी प्रकार के अट्यूनमेंट की जरूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपके अंदर डिटर्मिनेशन है टू बेनिफिट फ्रॉम दीज सिंबल्स, और अगर आपको पता है कि आप इन्हें कैसे यूज करेंगे, तो आप इसे कभी भी यूज कर सकते हैं। एक और बेनिफिट है कि आप इसे अपने लिए यूज कर सकते हैं और दूसरों के लिए भी, तो आप दूसरों की हीलिंग भी कर सकते हैं ज़ीबू सिंबल्स यूज करके। ज़ीबू सिंबल्स आपके चक्रास को बैलेंस कर सकते हैं और इसी तरह से आपकी लाइफ को भी बैलेंस कर सकते हैं। स्पेसिफिक ज़ीबू सिंबल्स आर रिलेटेड टू स्पेसिफिक बॉडी पार्ट्स एंड कैन बी यूज्ड टू हील पेन्स एंड डिजीजेस फ्रॉम दोज बॉडी पार्ट्स।
कुछ जीबू सिंबल्स हम अपनी डे टू डे लाइफ में अपनी स्पेशली लिविंग एरियाज में ड्रॉ करते हैं. उसका रीजन होता है कि पूरी फैमिली में एक बॉन्ड बना रहे, एक फैमिली बॉन्ड बना रहे. सो दैट ऑल्सो आई विल बी टीचिंग यू कि हम उसे कौन से कलर से ड्रॉ करेंगे और आप कैसे उसे रख सकते हैं. एंड द बेस्ट पार्ट इज आप इसे किसी भी चीज पे यूज कर सकते हैं. थ्रू ज़ीबू सिंबल्स यू कैन प्योरिफाई द ऑरा ऑफ अ पर्टिकुलर प्लेस और सारी नेगेटिव एनर्जीज को आप रिलीज कर सकते हैं. इमेजिन आप लोगों को, जो लोग मेरे और भी कोर्सेज से एसोसिएटेड है, आप लोगों को मैंने कैंडल का एक रिचुअल बताया था टू रिलीज ऑल द अनवांटेड थिंग्स स्पेशली ऑन फुल मून. तो उसमें भी अगर आप कैंडल पे एक मैच स्टिक से या किसी स्टिक से आप ज़ीबू सिंबल ड्रॉ करके रिलीज करते हैं तो वो कैंडल भी आपकी चार्ज हो जाती है, उसकी एनर्जी भी चार्ज हो जाती है एंड एज इट बर्न्स. तो वैसे वैसे करके आपके ये सारे सिंबल्स उस पर काम करना शुरू कर देते हैं. देन ज़ीबू सिंबल्स इतने डिवाइन हैं कि आप उनको देखेंगे तो भी आपको लगेगा कि बहुत प्लेजेंट सा कुछ हुआ है. यू विल बी चार्ज्ड अप विद पॉजिटिविटी. तो एक नटशेल में अगर देखें, ज़ीबू सिंबल्स कैन हेल्प इन इम्प्रूविंग ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ योर लाइफ. दे कैन हेल्प इन इम्प्रूविंग योर फिजिकल हेल्थ, योर इमोशनल हेल्थ, योर वेल्थ, रिलेशनशिप्स और पर्सनल पीस को भी. सो दीज आर द बेनिफिट्स ऑफ ज़ीबू सिंबल्स. नाउ आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू to just take a paper and a pen. Just take a paper and a pen. और आप लोगों को मैं एक छोटा सा सिंबल अभी प्रैक्टिकली बता रही हूं. वी ऑल विल ड्रॉ इट. विल ड्रॉ इट लाइव इन क्लास. इसके डिटेल्स मैं आपको दूंगी बट इसको मैं आज आपको यूज करना सिखा दूंगी सो दैट यू आर एबल टू use it the way you want. Okay. Is my screen visible to all? एक blank slide दिख रही होगी आपको आपके सामने. Yes, ma'am. जी. दिख रही है ना? अभी इसमें what I'll do is practically I'm going to draw a ज़ीबू symbol. And this symbol is known as Anu. Okay, so the symbol name is ANU, Anu, and it stands for gratitude. देखिए, हम अपने दिन की शुरुआत अगर gratitude से करते हैं तो हमारा दिन बहुत अच्छा जाता है. हम अपने किसी भी काम की शुरुआत भी अगर gratitude से करते हैं तो हमारा काम हमेशा बनता है. So today when we are starting drawing the symbols, the first symbol that we choose to draw is of gratitude. Iske liye what I'll do is I'll just select a pen. Aap log apna pen le le aur isko banane ka main tarika bataungi. Usually is symbol ko golden color se banana hota hai. Kai log kehte golden se banana chahiye. So I've selected a golden pen in that case. Right now on the screen, I'll just draw. Please have a look at it. देखिए, यहां से draw करना शुरू किया. एक इस तरीके से curve नीचे आया ये, and यहां से एक straight line. और ये करने के बाद तीन बारी मैं ऐसे बोलूंगी अनु अनु अनु. और अगर आपको नाम ना याद रहे, क्योंकि ये language ज़ीबू है, तो यू कैन से इन योर सिंपल वर्ड्स ग्रैटिट्यूड ग्रैटिट्यूड ग्रैटिट्यूड. अब आई जस्ट रिपीट द पैटर्न हाउ टू ड्रॉ इट. सो दोज हु हैव मिस्ड इट या आप एक बारी रिकन्फर्म करना चाह रहे हैं तो जरूर करें. एंड
why I chose this symbol, आप इसे कहाँ कहाँ draw करें और कैसे करें, I'll explain that also. ठीक है, so I'll just draw it again. Please everybody have a look very clearly. Right? I hope it is clear. You can give your confirmation via the chat box. आप लोग देख सकते हैं, इसको ड्रॉ करने का तरीका बहुत सिंपल है. यहाँ कर्व से स्टार्ट किया और इसको मैं ऐसे उल्टे एस की तरह नीचे तक लाई और नीचे से एक स्ट्रेट लाइन ऊपर ले गई, एंड देन इट इज द ग्रैटिट्यूड सिंबल जिसको हम अनु बोलते हैं. हेलो. अब हाँ जी, गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग रूबी जी. मैम ये जो जीबू सिंबल्स है, ये दूसरे वाले जीबू सिंबल्स नहीं, जैसे अबंडेंस हुआ, जॉय हुआ, हैप्पीनेस. मैम आई गेस आई मेंशन दिस अर्लियर दैट वी आर स्टार्टिंग अप विद द ग्रैटिट्यूड सिंबल. ओके राइट, सो आई वुड रिक्वेस्ट यू टू प्लीज हैव पेशेंस, सारे सिंबल्स आएंगे. ओके, सो ग्रैटिट्यूड सिंबल हमें कैसे ड्रॉ करना है, एंड आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू मेक इट अ प्रैक्टिस. आई एम नॉट गोइंग इन द थ्योरी ऑफ दिस सिंबल, क्योंकि ये हम अभी करेंगे डिटेल में. अभी मैं इस सिंबल का आपको बस इतना सा बताना चाहूंगी कि जब आप सुबह उठते हैं, द मोमेंट यू वेक अप इन द मॉर्निंग, आप आंखें खोलते हैं, आप हवा में अपनी दो फिंगर्स यूज करके इस सिंबल को बना दीजिए तीन बार, एंड यू बिगिन योर डे विथ ग्रैटिट्यूड. टुडे आई एम टेलिंग यू दिस, आज आप इसको करके देखिए और फिर आप मुझे इसके रिजल्ट्स नेक्स्ट जो भी सेशन हमारा होगा ट्यूसडे को आप बताइएगा, क्योंकि ये पूरे दिन को कन्वर्ट कर देता है इनटू अ पॉजिटिव फॉर्म. इतना पावरफुल सिंबल है. नाउ वेयर कैन यू यूज दिस सिंबल? This symbol can be used in different areas. अगर आप अपने wallet में papers रखते हैं, आप अपने wallet में एक छोटे से paper पे gratitude symbol draw करके रखिए, आपके wallet में कभी भी कमी नहीं होगी. Gratitude symbol आप हर जगह रख सकते हैं, आप अपने living area में, like हम लोग money plant रखते हैं अपने घर पे, आप सबने देखा होगा हम लोग बॉटल्स में कई लोग रखते हैं मनी प्लांट्स. तो अगर उस बॉटल में आप ग्रैटिट्यूड सिंबल बना देते हैं विद अ मार्कर, कुछ नहीं करना है, एक परमानेंट मार्कर लेके आप बॉटल्स पे ये सिंबल बना सकते हैं. मैंने ये छोटे छोटे पॉट्स, फ्लावरिंग पॉट्स जो होते हैं उस पे ये सिंबल्स बना के उसे अपने लिविंग एरिया में प्लेस किया. The plants also grew well and the energies shifted. So, ये magic होता है इन symbols का. Today, if I draw my abundance check, जैसे हम new moon पे abundance check बनाते हैं, या अगर आज मैं किसी को courier भी करती हूँ तो मैं उस courier envelope पे भी gratitude symbol बना देती हूँ. Reason being that I'm really thankful for having this opportunity to be able to deliver whatever was asked for. तो अगर आप ग्रैटिट्यूड को अपने डे स्टार्ट में ले आएंगे तो वहां से चीजें बदलने लगती हैं. So now onwards you can do this, that you can start your day with a feeling of gratitude. Right? Okay, so what are the ways that you can use Zeebu symbols? I'll come to the symbols also one by one. लेकिन कौन से तरीकों से आप Zeebu symbols को use कर सकते हैं? सबसे पहला तरीका है water charging technique. आप अपने जो water bottle है उस पर या तो बना सकते हैं, या इसको आप एक पेपर पे बना के लैमिनेट करा सकते हैं. यू कीप योर ग्लास ऑफ वाटर ओवर इट,
तो आप क्या करेंगे, आपको जिबू सिंबल्स की एनर्जीज रिसीव होती रहेगी। आप इसे अपने लिए भी यूज कर सकते हैं और आप इसे अपने परिवारजनों के लिए भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि वाटर टेक्निक से क्या रहता है, आप किसी को हील भी कर सकते हैं। सपोज अगर किसी को पेन है, आप हीलिंग देना चाहते हैं तो उसके लिए सिंबल है। इफ यू वॉन्ट टू सेंड ब्लेसिंग्स टू अ चाइल्ड, तो आप उनकी वॉटर बॉटल को उस पर्टिकुलर सिंबल के ऊपर रख के चार्ज कर लीजिए, एंड दैट पर्सन व्हाइल ड्रिंकिंग वाटर विल रिसीव द ब्लेसिंग्स। अगर घर में बच्चे आपके एग्जाम के लिए जा रहे हैं एंड यू वॉन्ट टू सेंड ब्लेसिंग्स, यूज द ब्लेसिंग सिंबल्स। यू वॉन्ट टू गिव अ सर्टन काइंड ऑफ एनर्जी, तो उसी तरीके की एनर्जीज आप उस सिंबल के थ्रू ट्रांसफर कर सकते हैं। जिबू सिंबल्स को आप हवा में भी बना सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको ग्रैटिट्यूड के केस में बताया था। जरूरी नहीं है कि आप इसको फिजिकली बनाएं, लेकिन इनकी एनर्जीज अगर आप अपने हाथ की फर्स्ट टू फिंगर्स ले ले और उससे भी बनाएं, तो इससे भी आप एनर्जीज क्रिएट कर देते हैं। इसको आप अपने हार्ट चक्रा पे यूज कर सकते हैं। Now suppose if I am using gratitude symbol, I'll use it over my heart chakra so that I have that feeling of gratitude and I'm giving it the same. You can use it in almost all the rooms of your home. आप इसको पेपर पे बना के लैमिनेट करा सकते हैं, and then you can keep them on the walls, altars, aap gift kar sakte hain, desktop pe aap iska bana sakte hain, wallpaper, aap inko har us jagah pe bana sakte hain jo jagah aap frequently dekhte hain. Then there is one very important aspect of zibu symbol, which is sleep programming with zibu symbol. कुछ ऐसे सिंबल्स हैं जिन्हें आप पेपर पे बना के पिलो के नीचे रख सकते हैं, जिससे कि आप सोते समय भी पॉजिटिव एनर्जी को फील कर पाएंगे। एंड दिस इज अ ब्यूटिफुल वे टू प्रोग्राम योर माइंड विथ पॉजिटिविटी व्हाइल यू आर स्लीपिंग। अब हमारी बॉडी का जो लेफ्ट हैंड साइड है, that is known as the receiver's hand. तो अगर आपको लेफ्ट साइड पे जिबू सिंबल्स आप ड्रॉ कर देते हैं, नाउ सपोज इफ आई ड्रॉ इट ऑन माई लेफ्ट हैंड, तो मैं क्या कर रही हूं, मैं अपने लेफ्ट साइड को रिसीविंग एंड को चार्ज कर रही हूं विद दोज सिंबल्स, एंड देन आई एम रिसीविंग दोज एनर्जीज, देन ड्रॉइंग देम थ्रू माइंड्स आई। जैसा कि मैंने आपको बताया, जरूरी नहीं है कि इसे आप पेपर पे ड्रॉ करेंगे तभी एनर्जी आएंगी। कई बारी आप अपनी इंटेंशन से सामने देखकर और अपने माइंड से विजुअलाइज कर सकते हैं कि आप वो सिंबल ड्रॉ कर रहे हैं, एंड यू सेट एन इंटेंशन थ्रू योर आईज, तो उससे भी होता है। कई बारी कुछ सिंबल्स ऐसे हैं जिनके अंदर आपको ऐसा दिख रहा है कि सामने chaos create होने वाला है या कोई argument होने वाला है family में, and you want to avoid it, आप दूर खड़े रहकर भी वो zibu symbol draw कर सकते with your eyes, नहीं तो आप अपने मुंह के अंदर tongue को roll करके उसे draw कर सकते हैं, and just set the intention of peace। आप देखिएगा एकदम सारा माहौल बदल जाता है, and this has been experimented a number of times। फिर आप जिबू सिंबल्स को यूज कर सकते हैं अपने फूड को एनर्जाइज करने के लिए भी इन अ पॉजिटिव मैनर। देन जिबू सिंबल्स कैन बी ड्रॉन ऑन चेक बुक्स, नोटबुक्स, जर्नल्स एंड डायरीज। सो दैट इज हाउ जिबू सिंबल्स कैन बी ड्रॉन, एंड That gives you a real good exploration. मतलब आप ये देखिए, आप अपने healing capacity को कितना widen कर दे रहे हो। आप इसको कहीं भी use कर सकते हो। In fact, जिनका मैं बता रही थी, Debbie, who's the one who brought these symbols, and we are really thankful to her. उनके husband, he was suffering,
एंड शी ड्रू अ वाइड रेंज ऑफ जीबू सिंबल्स उनके पिलो कवर पे, और जहां वो बेड पे लेटे होते थे वहां पे उन्होंने एक रनर बिछाया, उस रनर पे उन्होंने जीबू सिंबल्स ड्रॉ किए एंड दैट हेल्प हिम टू रिकवर. सो दिस इज द मैजिक ऑफ जीबू सिंबल्स. दिस इज हाउ यू कैन यूज दीज सिंबल्स एक्सटेंसिवली, और इसके रिजल्ट्स आपको हमेशा मिलते हैं. नाउ एज वन ऑफ द पार्टिसिपेंट ऑल्सो आस्क्ड कि इसमें बहुत सारे सिंबल्स हैं, क्या मैं सिखाऊंगी? नहीं मैं सिखाऊंगी. ऑब्वियसली आई विल बी टेकिंग केयर ऑफ टीचिंग ऑल द 88 सिंबल्स. आपको कहाँ उसको यूज करना है, कौन से कलर के साथ ब्लेंड करके यूज करेंगे, ये सब वुड बी डिलीवर्ड एट योर प्लेस. आप ज्वाइन करेंगे सेशंस तो आपको इन सब की नॉलेज दी जाएगी, एंड यस विद द हेल्प ऑफ कार्ड्स, बिकॉज साथ ही साथ हम इस जर्नी में कार्ड्स को भी यूज करेंगे. इन कार्ड्स को मैं हीलिंग के लिए भी यूज करती हूँ, एंड आई यूज देम इवन फॉर गाइडेंस. यस यू कैन डू डिस्टेंट हीलिंग थ्रू दीज सिंबल्स. आई गिव यू अ वेरी स्मॉल एग्जाम्पल. एक छोटे से बच्चे को हीलिंग की जरूरत थी, एंड वी टुक अ स्मॉल फोटोग्राफ. उस बच्चे की जो करंट फोटोग्राफ थी हमने वो ली थी, और एक ग्रिड बनाया था जीबू सिंबल्स का, विच आई विल बी टीचिंग यू. तो सर्क्यूलर ग्रिड बनाया था, और उस सर्क्यूलर ग्रिड में वी ड्रू द सिंबल्स दैट वर रिक्वायर्ड टू ब्रिंग द चाइल्ड बैक इंटैक्ट विथ हेल्थ, गुड हेल्थ. And that was how we were giving regular healing to that child. So this way you can create your own grids. Bahut hi creativity bhi isme involved hai. Aapke paas bahut sare range ke symbols honge. Aap unko chhaat ke apne alag alag family members ki photos use karke aap sabke liye healing grids khud se taiyar kar sakte hain. And moreover who are cooking at home, they can charge the food of the family members. आप पानी चार्ज कर सकते हैं, आप सोने के लिए स्लीप प्रोग्रामिंग कर सकते हैं. सो देर आर डिफरेंट वेज दैट यू कैन डू इट. और सबसे बड़ी चीज है, क्योंकि इसमें अट्यूनमेंट की जरूरत नहीं है, सो दिस वॉन्ट एवर हिंडर. कभी भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपकी एनर्जीज वर्क नहीं करेंगी, बिकॉज एंजेलिक सिंबल्स वर्क करते हैं. In fact, angels always come whenever you invoke them. Unki energies aisi hi rehti hain. So now we begin with the first symbol. Somebody's mic is working. Okay. So the first symbol is abundance symbol. Abundance symbol को रामा कहा जाता है. इसका pronunciation भी लिखा है bracket में, you can have a look. इसको draw करने का तरीका है using a black colored pen. और जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये symbols आपके body parts को भी depict करते हैं. Please, whosoever is doing it, kindly raise it. Okay. Okay. So the way of drawing this symbol is very simple. हम ऊपर के curve से शुरू करेंगे. ये देखिए abundance का symbol ये बना हुआ है. इसमें मैंने black color का pen use किया था. हम use करेंगे ऊपर के curve से, we'll bring it down, और ये नीचे भी curve ही आएगा. फिर जैसे हम H बनाते हैं वैसे यहां लेके आएंगे, और इसी की लाइन को ऊपर ले जाके एक्सटेंड कर देंगे.
एंड देन थ्री टाइम्स वी आर गोइंग टू से रामा रामा रामा. और अगर आपको नाम जीबू में नहीं याद रहता तो आप इंग्लिश में बोल सकते हैं अबंडेंस अबंडेंस अबंडेंस. द ड्रॉइंग ऑफ द सिंबल इज नॉट एट ऑल टफ, बहुत ही ईजी है. एक बारी मैं फिर बता रही हूं, प्लीज हैव अ लुक एट इट. आप अंदर के कर्व से शुरू करते हैं, यू ड्रॉ अ सेमी स्पाइरल फॉर्म, इसे आप नीचे लेकर आएंगे थोड़ा सा कर्व करते हुए. जैसे हम स्मॉल एच बनाते हैं वैसे आप इसको करेंगे और यहां से आप एक लाइन एक्सटेंड कर देंगे और ये बन गया आपका अबंडेंस सिंबल. ये आपके कौन से बॉडी पार्ट को डिनोट करता है? ये डिनोट करता है लोअर लेग को. अगेन somebody's माइक. ओके, सो ये आपके लोअर लेग को डिनोट कर रहा है. अबंडेंस का मतलब है कुछ भी इन लार्ज अमाउंट. अबंडेंस कैन बी एनीथिंग. इट कैन बी अबंडेंस ऑफ मनी, अबंडेंस ऑफ एजुकेशन, अबंडेंस ऑफ ब्यूटी, अबंडेंस ऑफ जॉय एंड हैप्पीनेस, अबंडेंस ऑफ हेल्थ, अबंडेंस ऑफ फूड. एनीथिंग जो आपको चाहिए अबंडेंटली, आप उस इंटेंशन से इस सिंबल को ड्रॉ करेंगे. अब अगर ये मैं अपने वॉलेट में रखना चाहती हूं तो मैं क्या करती हूं, आई टेक अ पीस ऑफ पेपर, एक साइड में बनाऊंगी ग्रेटिट्यूड का सिंबल और उसको फ्लिप करके दूसरी साइड पे मैं बनाऊंगी अबंडेंस का सिंबल एंड आई विल कीप इट इन माय वॉलेट सो दैट आई नो माय वॉलेट इज अबंडेंट. It is always full of money. So this is related to money. Now if I am looking in terms of education, तो मैं क्या करूंगी, एक तरफ मैंने gratitude का symbol बनाया और एक तरफ abundance का, और इसका मैंने bookmark बना दिया. और ये bookmark को कहाँ रखना है, अपनी book के अंदर. So what am I receiving? I am receiving abundance of education. Similar things can be done. Now suppose you are looking in for abundance of beauty, you can keep it in your beauty kit. नहीं तो आप जो भी beauty products use करते हैं आप उसके नीचे इसको coaster की तरह use कीजिए कि आपको abundant beauty मिल रही है. Health के case में आप अपने खाने को charge कर सकते हो. मैम आप एक symbol दिखा सकते हैं इसको कैसे हम रख सकते हैं? मैम सिंबल रखने का बहुत सिंपल तरीका है, आपको मैंने बताया कि एक पेपर पे आप ड्रॉ करेंगे. आप कोई भी नॉर्मल पेपर लेंगे उस पे आप सिंबल को ड्रॉ करेंगे. अगर आपने पानी चार्ज करना है तो उसे आप लैमिनेट करा लेंगे, नहीं तो ये सारे सिंबल्स मैं खुद यूज करती हूँ. अभी मैंने कल ही अपने वो बनाए हैं अबंडेंस चेक्स बनाए हैं, सो आई विल शेयर अ सैंपल ऑफ दैट आल्सो. उसमें भी जीबू सिंबल्स को यूज किया है. आई यूज अ लॉट मेनी सिंबल्स अपार्ट फ्रॉम जीबू सिंबल्स, बट यस जीबू सिंबल्स हैव बिकम एन एसेंशियल पार्ट. हर जगह उसको यूज करना एज अ पार्ट. और खाने में अगर जैसे आपने यूज करना है, आप क्या कर सकते हैं कि आपके जो शेल्फ है, जो पैंट्री एरिया है, वहां पे आप मार्कर से इस सिंबल को बना सकते हैं. जैसे कहा जाता था कि माँ अन्नपूर्णा का आशीर्वाद रहे, उसी तरीके की रहती है इफ यू ड्रॉ इट इन योर शेल्फ्स. If a person is having too many pimples, whatever skin care product and food you're using, you can charge it with abundance of beauty intention that the person is receiving abundance of beauty. तो वो सारे clear हो रहे हैं. इसके add on में और भी symbols use होंगे which we are going to cover up in due course of time. Now, coming on to the next part of it. बहुत सारे तरीके हैं इस सिंबल को यूज करने के. इसको आप अपनी चेकबुक के ऊपर ड्रॉ कर सकते हो. सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है
कि आपकी इंटेंशन क्लियर होनी चाहिए कि आप किस तरीके का अबंडेंस देख रहे हो, आप किस तरीके का अबंडेंस देख रहे हो. यस, आई विल शो द ग्रेटिट्यूड सिंबल अगेन. विनीता मैम प्लीज हैव पेशेंस, लेट मी फिनिश विद अबंडेंस, देन आई विल शो द सिंबल अगेन. ओके, देन आप किस तरीके का, जैसे हम चेकबुक पे बना रहे हैं तो क्या आप क्लाइंट्स चाह रहे हो और फ्रेंड्स चाह रहे हो, पैसे चाह रहे हो, तो वो आपको विजुअलाइज करना है. नाउ सपोज इफ आई एम ट्राइंग टू अट्रैक्ट अबंडेंस ऑफ हेल्थ, तो मैं क्या करूंगी, मैं अपने अबंडेंस चेक पे आई जस्ट शेयर वन. I have some part of it. इसमें थोड़ा सा छोटा बना हुआ है, but anyways I'll draw on the back leaf, so that will be clear to everyone. Okay, अगर मैं बात कर रही हूँ abundance की, तो abundance किस form में चाहिए, that I'll let you know. देखिए अभी इसमें जैसे मैंने आपसे बात की थी कि ग्रैटिट्यूड सिंबल बनाते हैं हम. वील स्टार्ट विद द ग्रैटिट्यूड. आई हैव टेकन अ गोल्डन कलर्ड पेन, राइट. गोल्डन कलर्ड पेन से आई स्टार्टेड ड्राइंग माय ग्रैटिट्यूड सिंबल. सो दिस इज इट विजिबल, वेट लेट मी जस्ट चेक. Not visible, madam. Wait a second. Okay. Now is it visible? Yes. This is the gratitude symbol. Ek simple paper pe banaya hai. I've taken a simple paper and I have drawn this symbol, gratitude symbol. Right? Gratitude, as I mentioned, has to be drawn in golden color. Ab next mujhe draw karna hai black color mein abundance symbol. So what I'll do is, I've taken a black colored pen aur usse I'm going to draw this symbol. Now, I've drawn this. I hope it is clearly visible to all. Yes, ma'am. It's not very clear. Pardon? Ma'am, if you could please lift it up. It's clear. It's clear, actually. Yeah, thank you, ma'am. So this is how I draw it. Now, using it on simple paper piece can help always. Kyunki isko hum apni intention ke saath इजिली रख सकते हैं. अगर आपको लग रहा है आपको इसे लंबे टेन्योर के लिए यूज करना है, सो फॉर दैट यू कैन गेट इट लैमिनेटेड. जैसे हम कोस्टर्स के लिए लैमिनेट कराते हैं, सपोज वाटर चार्जिंग मेथड मुझे यूज करना है किसी पर्टिकुलर फील्ड में, तो उसके लिए आई गेट इट लैमिनेटेड, राइट. सो अबंडेंस को अगर आप अपना रोशनी जी, आई जस्ट टेक अप द क्वेरीज, जस्ट गिव मी 5 मोर मिनट्स एंड देन आई ओपन द Q&A सेशन. नाउ अपनी इंटेंशन को एकदम क्लियर रखना है कि आपको कौन सी अबंडेंस चाहिए, किस फॉर्म में चाहिए. उस इमेज को आपको एक्चुअल सिंबल के साथ इन्फ्यूज करना है. आप अपने माइंड में ड्रॉ कर सकते हो पहले कि ओके आई एम वॉन्टिंग अबंडेंस ऑफ गुड हेल्थ, एंड लुक एट योर सेल्फ, विजुअलाइज योर सेल्फ कि आप परफेक्टली फिट हो, बहुत एक्टिव हो, और इसके साथ आप चाहो तो पॉजिटिव अफर्मेशन लिख सकते हो. देन यू आर इन्वोकिंग एंजल्स फॉर देयर असिस्टेंस. ऑब्वियसली आप एंजेलिक सिंबल ड्रॉ कर रहे हो तो आप एंजल्स को इन्वोक कर रहे हो, एंड दिस सिंबल कैन ऑल्सो बी या सोली बी ड्रॉन ऑन फूड स्टोरेज कंटेनर्स. जैसा कि मैंने आपको बताया था, मैंने कंटेनर्स पे ना ड्रॉ करके व्हाट आई डिड वाज आई ड्रू इट इन माय पैंट्री सेक्शन वेयर आई कीप द कंटेनर्स.
रीजन बीइंग कि देयर ऑलवेज बी अबंडेंट फूड इन माय हाउस. नाउ दिस सिंबल कैन बी कंबाइंड विद डिफरेंट सिंबल्स. अनलिमिटेड अबंडेंस को आप कंबाइन कर सकते हो, प्रॉस्पेरिटी को आप वेल्थ के लिए कंबाइन कर सकते हो, जो आप अपनी बैंक पासबुक और चेकबुक्स पे बना सकते हो, एंड यू कैन कीप इट इन योर पर्स. देन इसको आप ऑप्टिमम हेल्थ का एक सिंबल है, उसके साथ कंबाइन करोगे तो आपकी रसोई में जो भी खाना बनेगा इट विल बी ब्लेस्ड विथ टू थिंग्स, अबंडेंस ऑफ गुड हेल्थ एंड ऑप्टिमम हेल्थ. सो दैट इज गोइंग टू गिव यू अ हेल्दी बॉडी. इसको आप टॉनिक्स पे बना सकते हो, हेल्थ ड्रिंक्स पे बना सकते हो. इट कैन बी यूज्ड विथ ब्यूटी एंड अबंडेंस. अब ब्यूटी का भी सिंबल है तो उसको आप सोप और कॉस्मेटिक्स पे बना सकते हो. इनफैक्ट जैसे शैम्पू की बॉटल्स आती हैं या फेस वॉश की बॉटल्स आती हैं, उस पे आप ये सिंबल्स बना के और आप रख लो. सो यू विल ऑलवेज बी यूजिंग अ चार्ज्ड प्रोडक्ट. देन यू कैन कंबाइन इट विद अ सिंबल ऑफ विजडम, फ्रेंडशिप, लव, हैप्पीनेस, जॉय एंड काइंडनेस. डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन, या तो आप अबंडेंस का सिंबल यूज कर सकते हो या अनलिमिटेड अबंडेंस का, आपको किसके लिए चाहिए डिपेंडिंग ऑन दैट सिचुएशन. नाउ दिस इज द अबंडेंस कार्ड. आई होप एवरीबॉडी इज एबल टू सी. ये अबंडेंस कार्ड है. इस कार्ड में नीचे गाइडेंस दी हुई है एंड द गाइडेंस सेज रिलीज एक्सपेक्टेशंस एंड ओपन योर आर्म्स टू रिसीव. सो बी रिसेप्टिव फॉर अबंडेंस. ऑल विल फ्लो टू यू इन डिवाइन राइट ऑर्डर. सब कुछ आपके पास आएगा सही ऑर्डर में, डिवाइन राइट ऑर्डर में. आई होप एवरीबॉडी इज एबल टू सी द कार्ड. So this is one thing that we are going to cover up in due course of time in this journey of Zibu symbols. Yeah, sure. You can have a look at the card. Yes, if you are constructing a house, then you can draw it on the back side of floor tiles also to keep things charged. Abhi isme aise kai sare symbols aayenge. Aap apne walls pe, apni almira ke piche aap draw kar sakte ho, and that is going to bring in luck, prosperity, happiness, joy. Aur ek aisa symbol hota hai creativity ka hai. Then you have to eliminate chaos. तो ये सारे सिंबल्स हम घर की अलग अलग चीजों पे ड्रॉ करते हैं. सो नाउ यू कैन आस्क योर क्वेश्चंस. मैडम. यस सर. आई हैव गॉट अ फ्यू क्वेश्चंस. फर्स्ट थिंग तो रियूम सिंबल जब आपने सिखाया था उसमें भी बाइंडिंग किया था, सब कुछ किया था, ठीक है, वो तो वेरी इफेक्टिव होते हैं. लेकिन वन क्वेश्चन, आई रेड समवेयर दैट रियल सिंबल्स इफ ड्रॉन इनकरेक्टली देन दे कुड बी हार्मफुल. इज दिस कंडीशन आल्सो अप्लाइज हियर? वन थिंग सेफ्टी पर्पस. एंड सेकंड क्वेश्चन इज डू वी नीड टू प्रोक्योर दीज कार्ड्स? सर दिस cards is your choice. You want, you can draw it for yourself as we drew it in sigils. You can take a standard size and you can draw it yourself. You know the meaning of the cards. You can continue with the same. Okay, and, madam, last question. Okay, please complete. And sir, in case of drawing the symbols, there is no right or wrong manner. Because these were directly passed on to Debbie. And Debbie has mentioned no correct way of drawing the symbol. Only your intention has to be very clear that you're connecting with angelic energies. So, aap usse draw karenge.
Okay, madam, last question is, last, but my request is, you should be giving us PDFs of today's class, because before you start the course, we can educate ourselves, at least preliminary level. Sure, sir. That I'll arrange for. That I can share. Okay, madam. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir. Sumit ji, aapka question? Ma'am, एक तो वही था कि because I drew the symbols three times, every time it comes out little different. So one is, I guess with practice we will be able to draw it the right way. Right. Second thing, ma'am, you said about the gemstone carnelian. So if I buy a carnelian poster and then add the symbol on top of that, more effective. So that is why you are telling us the gemstone. See, I'm telling the gemstone for a particular reason. You need not even buy it. What you can do is that you can take a printout of the gemstone. Okay. You can take a printout of the gemstone. और उसपे आप ये symbol draw करके इसको आप रखते जिस particular area में आप रखना चाह रहे हैं. And see how it works. क्योंकि ये उससे भी काफी अच्छा work करता है. और मैम आपने ये physical body lower leg बताया, वो किसके लिए बताया मैम? Sir, abundance symbol actually इसमें हर symbol ना body के किसी portion को represent करता है. Okay, so now if I'm asking for abundance of good health, so what I'll do is मैं इसको lower leg पे draw करूँगी. If I'm looking from fitness point of view, reason being ke I need to function more with my lower legs to get into health. Okay, got it, ma'am. Okay. Very nice. Thank you so much. Roshni ji, aapka question. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Related to health hi tha. If people are having multiple problems, अभी तो जैसे सुमित जी ने पूछा तो आपने बोला कि on the leg itself. So my question is, can we have it and at the same time? See, even if you are having multiple problems or anybody who's having multiple health issues, तो इसमें एक symbol नहीं होता, इसके साथ और भी symbols को हम infuse करते हैं. जैसा कि मैंने आपको बताया था, डेबी ने खुद अपने हस्बैंड के लिए भी यूज किए थे. सो दैट व्हेन यू लर्न इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम, यू विल हैव अ लिस्ट ऑफ सिंबल्स जिन्हें आप अपने हेल्थ इश्यूज के साथ कंबाइन करके आप उसे बना सकते हैं. यू कैन गेट मैक्सिमम बेनिफिट आउट ऑफ इट. ओके, फाइन. थैंक यू मैम. पूर्णिमा जी, आपका क्वेश्चन. हेलो मैम, एक्चुअली मुझे पूछना था कि जो मैंने थोड़ा सा लेट ज्वाइन करा, कि जीबो सिंबल के साथ आप कुछ कार्ड्स दिखा रहे हैं, तो हाँ, तो जैसे टैरो कार्ड, टैरो में आपके साथ कर रही हूँ, तो ये कार्ड्स कहाँ से अरेंज होंगे, और अगर बाय चांस मुझे अरेंज करना मुश्किल पड़ा तो क्या खाली बिना कार्ड्स के भी जीबो सिंबल जितने आप सिखाएंगे वो तो यूज ही कर सकते हैं ना? मैं तो आपको खुद यूसेज बता रही हूँ मैम. Cards is इनके your choice. नहीं अरेंज हो पाते हैं. हाँ, cards is your choice, right? See, I need to deliver whatever I know. तो मुझे, मैं इनके cards के साथ I have been working, so I'll show you that way also. कि कल को ये नहीं होना चाहिए कि आपके पास आधा content deliver हुआ. आप कहोगे कि मैम ने तो सिर्फ सिंबल बनाना बताया, मैम ने इनके कार्ड्स का यूज नहीं बताया. सो जीबू इन इटसेल्फ इज अ कंप्लीट कोर्स व्हिच इंक्लूड्स द कार्ड्स इटसेल्फ. कार्ड्स हम इनके यूज इटसेल्फ, दे हैव 88 सिंबल्स एंड द कार्ड्स आर एक्स्ट्रा. यस, कार्ड्स 88 कार्ड्स है इसके, और इन कार्ड्स को हम यूज करते हैं हीलिंग पर्पस के लिए भी, एंड हम इन्हें यूज करते हैं आपके ये गाइडेंस पर्पस के लिए भी. सपोज अगर मुझे करंट डे पे गाइडेंस चाहिए कि आज के लिए गाइडेंस क्या है, एंड आई पिक अ कार्ड और मुझे किसी पर्टिकुलर सिंबल का कार्ड आता है, तो इसका मतलब उस पर्टिकुलर डे पे मुझे उस चीज पे थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है.
ओके ठीक है, क्योंकि क्या होता है कभी कभी जो इंडिया के अमेजोन है वो यहाँ पे चीजें नहीं आ पाती है मेरे पास में, तो इसलिए मुझे दिक्कत पड़ रही थी कि कैसे अरेंज होगा। मुझे टैरो भी कोई पर्सन इंडिया गया था, फिर वहां से टैरो कार्ड मुझे मंगाने पड़े, एंजल कार्ड भी, तो इसलिए दिक्कत थी कि इनकेस अगर कार्ड मिलने में, मैं देखूंगी अमेजोन साइट पे कि अगर वो डिलीवर करते हैं या सिंगापुर में तो अच्छी बात है, वरना फिर मेरे को मुश्किल हो जाएगी कि जब तक कोई विजिट नहीं लगेगी या कोई आ नहीं रहा होगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए था कि जीबो सिंबल इनकेस अगर कार्ड नहीं अरेंज हो पाते तो बिना कार्ड के भी जो सिंबल आप बताएंगे उससे कर सकते हैं। सिंबल्स तो आप बहुत जगह पे यूज करते हैं, मैं तो आपको खुद कह रही हूँ आप अपने घर के अलग अलग कोनों पे ड्रॉ कर सकते हैं सिंबल्स, तो इट इज लाइक यू कैन यूज योर क्रिएटिव मैंडेटरी। हाँ मतलब मैंडेटरी नहीं है कि कार्ड होगा तभी सिंबल को हम लोग, ऐसा नहीं है। देखिए मैं तो कंप्लीट कंटेंट अपने एंड से डिलीवर करूंगी। ओके ना मैम, क्योंकि मुझे कार्ड का नहीं आइडिया था, मैं आज देखती हूँ अगर मिल जाते तो बहुत अच्छी बात है, अगर डिलीवर होते हैं यहाँ पे। थैंक यू। ओके रोमिला जी आपका क्वेश्चन। यही मैसेज की पूछने की, जैसे आपने बोला अबंडेंस ऑफ ब्यूटी एंड अगर ये हमको यूज करना है फॉर सम वन हु इज लाइक लिविंग अब्रॉड, तो हम उसकी फोटोग्राफ लेके और ये सिंबल लाइक ड्रॉ करके फेस टू फेस भी हम उसको रख सकते हैं एंड लाइक द इंटेंशन बीइंग सेट दैट। Yes, you can do that. आप ये सिंबल ड्रॉ कर सकते हैं फोटो के आसपास, जैसे मैं भी डिस्टेंट हीलिंग में इसे यूज करती हूँ। What I do is के एक सर्क्यूलर शीट काट के उस पे अलग अलग जगह पे सिंबल्स ड्रॉ कर दिया और बीच में फोटो चिपका दिया। So that is how I am giving regular healings also. तो इसी तरीके से जैसे आप बोल रहे हैं तो आप वो सिंबल्स डाल के और फोटो बीच में लगा के आप उन्हें रेगुलर इस चीज से कनेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून। हाँ मैम, क्वेश्चन ये था कि जैसे अभी आपने अबंडेंस के लिए बोला था, अबंडेंस का हम लोग सिंबल ड्रॉ करते हैं उसका पैर से डिनोट है ये, ब्यूटी के लिए करते हैं तो फिर पैर का कैसे, मतलब वो नहीं समझा अगर ब्यूटी प्रोडक्ट्स पे हम वो डालते हैं अबंडेंस का। देखिए नहीं उसमें पैर का नहीं है, ब्यूटी प्रोडक्ट्स का नहीं है, आई वाज टॉकिंग रिलेटेड टू हेल्थ। देखिए कोई पर्टिकुलर बॉडी का पार्ट डिनोट कर रहा है एक सिंबल, राइट, तो हम उस बॉडी के पार्ट को कंसिडर करेंगे। अब बात आई ब्यूटी की, तो मैंने आपको बोला कि आप सोप्स पे, शैम्पू बॉटल्स पे, हेयर ऑयल्स पे, इन पे भी ये सिंबल्स लगा सकते हैं, तो इसमें तो कहीं पैर का कोई लेना देना ही नहीं है, आप परमानेंट मार्कर से सिंपली ड्रॉ कर दीजिए। हाँ बस वही था कि पैर का मतलब ये जो अलग अलग सिंबल्स नहीं, वो देखिए अलग अलग, हाँ वो आएंगे बॉडी पार्ट्स साथ में मेंशन रहेंगे, वो आपकी नॉलेज के लिए है कि आपको अगर पर्टिकुलर जगह पे हीलिंग देनी है या कुछ ऐसा तो आप वो सिंबल को कहाँ यूज करेंगे। ओके मैम, ओके ओके राइट, ओके मैम। मीनाक्षी जी आपका क्वेश्चन। यस मैम, गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून। मुझे पूछना था कि लाइक आप जो ड्रॉ करने के लिए बोल रहे हैं तो यू हैव टू ड्रॉ इट थ्री टाइम्स, मतलब इसके लिए भी जैसे डिनोट करना है whether it has whatever, it is not three times करना है? नहीं three times नहीं करना है। देखिए gratitude symbol three times मैंने आपको बोला कि आप दिन के शुरुआत में draw कीजिए अपने fingers से, that was drawing in the air। अगर आप physically कहीं पे draw करके रख रहे हैं तो one time you are going to draw that symbol। Okay, okay। Anyone, ना? अगर हम अबंडेंस करें तो भी हम वन टाइम ही करेंगे, राइट? हाँ जी, तो वन टाइम करेंगे। ओके ठीक है थैंक यू। सोनिया जी आपका क्वेश्चन। यस मैम, गुड मॉर्निंग मैम। दिस वन थिंग इज यू सेड जस्ट मेंशन समबडी दैट यू पुट द फोटोग्राफ इन बिटवीन एंड यू पुट द सिंबल्स अराउंड इट, राइट? How do we do that? Because every time it will be a different
think healing symbols डालेंगे हर रोज का या it will be one like to do it for 15 days what is the thing नहीं see it is ma'am आप heal कर रहे हो suppose मैंने आपसे बोला कि health issue से related आप healing दे रहे हो तो आप healing एक specific time period के लिए दे रहे हो okay right okay. और yes. फिर वो time period जब हो जाता है तो हम वो photo वहाँ से हटा देते हैं फिर So how do we understand the time period? Ma'am, obviously, आप जिनके लिए healing ले रहे हैं, जो आप जिनके लिए healing कर रहे हैं, जब उनकी health में आपको recovery दिखेगी, so the time period for healing is over then. Okay, so that means, I mean, suppose अभी किसी का, so we need to be decide from the very beginning कि it will be just 1 week or 2 weeks or what is the, that week is a powerful symbol, so आपको पता चलेगा, now some symbols have done their work. Like, you know, you have put 5 symbols and you can come to know the healing to each symbol. So you come to know working from that person. I mean, one is left. So do we do according to that way? No, we don't do according to that way because in this, we are not giving additional healing. Ye symbols khud apne aap mein healing karte rehte hain. So aapko isko additionally nahi karna padta. अनलाइक लाइक इट इज रेकी में क्या रहता है कि आपको डेली या तो आप करोगे या आप हीलिंग चैनलाइज करते हो तो आप स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए करते हो यस यस राइट अब यहाँ पे इंटेंशन सेट करते हुए व्हेन आई ड्रू फॉर दैट चाइल्ड व्हाट आई डिड वाज आई ड्रू इट इन सच अ वे के टिल शी ऑब्टेन्स ऑप्टिमम हेल्थ ओके ओके तो फिर उसका मेरा इंटेंशन टाइम बाउंड नहीं था मेरा इंटेंशन उसकी ऑप्टिमम हेल्थ तक था ओके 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 सिमिलरली व्हाट यू कैन डू इज जैसे आपका ये फैमिली फोटो है या घर में बच्चे होते हैं बच्चों की पिक्चर्स के फ्रेम पे यू कैन ड्रॉ ज़िबू सिंबल्स हाउ व्हाट काइंड ऑफ सिंबल्स यू कैन ड्रॉ लाइक फैमिली पिक्चर है तो अनकंडीशनल लव की हो गई देन जॉय एंड हैप्पीनेस की हो गई abundance of good health ho gaya to is tarike se you can use your own imagination and creativity and then you can give it a different dimension altogether okay so that once you draw it I mean we just keep it and once you come to know the thing and then it is over right ma'am right. you don't have to sit down again and again with the same symbols and the same chart again and again right no you don't have to do that okay ma'am that's really great and ma'am the cards which you tell do you provide the cards also For cards, you can get in touch with Rajiv sir or Poonam ma'am. They'll help you out with it to procure the cards. Okay. And when are you beginning? I'm so sorry. I'm a little late. I was listening to you, but in between, I was also moving. Mm-hmm. See, this Zibu classes, they begin from Tuesday onwards. Today is Thursday. Tuesday se badges start ho jayenge. सो एंड सर ने आप लोगों को कुछ स्कीम्स भी बताई थी जो आज के लिए वैलिड है तो आप अगर आज एनरोल करते हो यू ऑल्सो एनरोल योर सेल्फ फॉर अ बेनिफिट ऑफ फ्यू स्कीम्स वे बाय देर आर सर्टन डिस्काउंट्स एंड सम फ्रीबीज सो दैट यू कैन अवेल वंस यू एनरोल टुडे ओके मैम एंड इट विल बी 1 month ड्यूरेशन राइट मैम या दिस इज 1 month ड्यूरेशन ओके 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 तो वी कैन अगेन रीजॉइन ऑफ कोर्स अनदर थिंग And this way, there's no attunement in this, right, ma'am? No, in this, there's no attunement. Okay. Thank you. I'll be doing it. So, I wanted to do it. So, it is a very good time for me. Thank you. Thank you, sir. For offers, I need to check with sir because I'll just request sir or someone from the admin to send the offers in the group. Reema ji, aapka question? Ma'am, like every body part, I mean, every symbol is associated with the body part. Mm-hmm. The like for pancreas, because it is the, you know, organ which leads to diabetes and all. Diabetes, right. So is there any symbol connected to that? See, that you'll come to know. There are 88 symbols, as I mentioned. So her symbol alag-alag organ se related hai. So that I'll be sharing in due course of time. And then accordingly, जैसे कि आपको बताया जा रहा है, आप इसे बहुत conveniently और easily use कर सकते हो. क्योंकि आप इस, हाँ, आप इसे अपनी medicine box पे भी use कर सकते हो. जैसे आज abundance का बताया.
If you have a specific place where you keep your medicines, तो वहां पे आप अबंडेंस ऑफ गुड हेल्थ की इंटेंशन डाल के यू कैन ड्रॉ दिस सिंबल. फिर एक बारी आप ऑप्टिमम हेल्थ का सिंबल जान जाओगे, आप इसके साथ उसे, इसमें एक्चुअली देयर इज नो रिस्ट्रिक्शन, यू कैन ड्रॉ मल्टीपल सिंबल्स ऑन द सेम एरिया एंड यू कैन मैग्निफाई द बेनिफिट्स. दैट इज द पॉजिटिव एस्पेक्ट ऑफ जीबू. Like we can draw the abundance and the gratitude, everything. Because for medicines also you need to have gratitude that they are. Yes. ये सारे benefits आपको मिल जाएंगे, बहुत conveniently मिल जाते हैं और हम कई सारे symbols एक साथ draw करते हैं. तो वो symbols जब आप एक साथ draw करके अपनी intention set करते हो तो you are already setting in different vibration. एंड देर इज नो लिमिट, आप कितने भी सिंबल्स एक ही जगह पे ड्रॉ कर सकते हो. जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैंने अपने फ्लावर पॉट्स पे भी ड्रॉ किए, तो फ्लावर पॉट्स पे मैंने क्या किया, व्हाट आई ड्रू वाज जो हमारे लिविंग एरिया में फ्लावर पॉट्स थे उनपे ग्रेटिट्यूड सिंबल, अनकंडीशनल लव सिंबल, जॉय सिंबल, तो ये सारे सिंबल्स कंबाइन करके आई ड्रू इट ऑन ऑल साइड्स. ओके, so that is why, because we spend most of our time there, to hum jab bhi wahan jaate hain we experience those energies. To wo energies to always they are flowing and then they also nurture your plants, to dono tarike se kaam ho raha hai. Yeah, and ma'am, the cards that you showed that are like we can use them as tarot cards, like, sorry I missed that part, so I'm asking. देखिए ये cards जो है ये guidance के लिए आप use कर सकते हो इसको, जैसे मैं भी इसको guidance के लिए use करती हूँ कि which aspect needs या आज के लिए guidance क्या है, ऐसे करके आप इन्हें guidance card की तरह use कर सकते हो. Okay, so like if we have a question we shuffle the cards and take out a card and that will guide us what we need to do. Exactly. Exactly. Thank you, ma'am. Thank you so much. Asha ji, aapne hand raise kiya tha. You can ask your question. Yes, good afternoon, ma'am. Good afternoon. Ma'am, Zeebo symbol total kitne aap sikhayenge hame? 88 symbols hai, ma'am. Mere part se main sare symbols ki knowledge dungi aap logo ko. Okay, और इसको कहाँ कैसे यूज करना है, दिस वुड ऑल्सो बी अ पार्ट ऑफ द सेशन. तो आप इसमें स्टेप वाइज अपने आप को अपग्रेड करते जाएंगे इन टर्म्स ऑफ हीलिंग, इन टर्म्स ऑफ नॉलेज एंड इन टर्म्स ऑफ योर लाइफ अपग्रेडेशन ऑल्सो, क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं आपकी लाइफ इन एनर्जीज से इंफ्यूज होती है तो वो ट्रांसफॉर्म होना शुरू हो जाती है. मैम, मैंने जीबू सिंबल का वैसे कोर्स किया है किसी और प्लेटफॉर्म में, लेकिन उन्होंने हमें जस्ट एक पीडीएफ फाइल दी है और उसमें जीबू सिंबल बने हुए हैं और जस्ट उन्होंने सिर्फ ये एक्सप्लेन किया है कि ये अनकंडीशनल लव के लिए, ग्रेटिट्यूड के लिए, तो दैट्स इट. और आप भी क्या हमें एक बस एक पीडीएफ फाइल देंगे और बस आप एक नहीं मैम. Yes, ma'am. थोड़ा सा हाँ, दीजिए. देखिए हमारे कोर्सेस की खास बात ये है कि प्रैक्टिकली आप लोग करते हैं, जैसे आज भी मैंने आप लोगों के सामने प्रैक्टिकली सिंबल्स बताए आपको, ग्रेटिट्यूड का बता रही थी, अबंडेंस का बता रही थी, इसको कैसे ड्रॉ करना है, कहाँ कहाँ यूज करना है. तो हमारे सेशंस में प्रैक्टिकल एस्पेक्ट थोड़ा सा ज्यादा होता है. मोर ओवर पीडीएफ इज अ सेकेंडरी थिंग, पीडीएफ में आपको समराइज्ड नोट्स मिलते हैं जबकि आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन इंटरैक्टिव सेशन के जरिए जूम पे मिलती है. मैम वो भी हमने इंटरेक्शन ही किया था बट सिर्फ ये उन्होंने हमें बताया कि ये सिंबल है आप जैसे आप बता रहे हो, पर इसके अलावा आप हमें और एक्स्ट्रा क्या बताएंगे जीवो सिंबल के अलावा, इन कार्ड्स के बारे में बस एक वो. देखिए मैम एक्स्ट्रा मैं समझी नहीं आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं. जीबू सिंबल्स जैसा कि मैंने बताया कि ये अपने आप में एक कंप्लीट नॉलेज है, एक कंप्लीट प्लेटफॉर्म है.
एंड आप कह रहे हो पहले आपने कहा कि उन्होंने पीडीएफ दिया, फिर आपने कहा उन्होंने इंटरैक्टिव सेशन के थ्रू समझाया. सो इवन आई एम नॉट क्लियर. लेकिन मैं ये पूछना चाह रही थी कि आप हमें जैसे सिंबल्स बताएंगे है ना, और तो इसके अलावा उन्होंने हमें जैसे हेल्थ के लिए जो 88 सिंबल्स हैं वो हेल्थ से रिलेट नहीं किए हैं. तो मैम आपने अगर आज का सेशन अटेंड किया तो आपने एक ही सिंबल के बारे में बहुत सारे एस्पेक्ट्स जाने. अरे लेट 12 बजे मुझे पता लगा तो मैंने 12 बजे ऑन किया आपका क्लास ना आपका ये okay. तो एनी हाउ मैम, पर मैम इसकी रिकॉर्डिंग आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी, आप रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा. बाकी इन सिंबल्स को हम कहाँ यूज करें, किस फॉर्म में यूज करें, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप अपनी पैंट्री में रख सकते हैं, फूड कंटेनर्स के ऊपर बना सकते हैं. और तो एडिशनल ये रहता है कि प्रैक्टिकली हम इन्हें कहाँ कहाँ अप्लाई कर रहे हैं. मैं यहाँ पे आपको थियोरिटिकल नॉलेज नहीं दे रही हूँ मैम, जो मैं खुद प्रैक्टिस करती हूँ मैं अपने एक्सपीरियंसेस आपके साथ शेयर करती हूँ कि ये चीज मैंने इसको यहाँ पे बनाया है, इसका ये रिजल्ट रहा है. आप लोगों के ऊपर है आप इसे प्रैक्टिस करेंगे या नहीं. सो दैट इज द कंसेप्ट. क्योंकि पूरा पोर्शन मेरे एंड से डिलीवर करने का मतलब है कि आपको उसके हर एस्पेक्ट को क्लियरली समझाऊं और उसको अप्लाई करवाऊं. फैमिली फोटो के बारे में बताया है, ये हमने जो सिंबल्स बनाने हैं ये ड्रॉ करने हैं कि ये भी हमने फोटो के ऊपर सिर्फ हवा में बनाने हैं फिंगर्स से. नहीं हवा में नहीं मैम, एट टाइम्स फोटो फ्रेम्स के कॉर्नर्स पे हम बना देते हैं. फोटो फ्रेम्स के जो कॉर्नर्स होते हैं उस पे इन सिंबल्स को ड्रॉ करते हैं फॉर रेगुलर हीलिंग पर्पस. राइट मैम. राइट fulfilling the intentions, you told that we have to remove from there. Means then where to keep, ma'am? We can keep in our drawer. Yes, you can keep. तो वो दो मिनट रुक जाओ, मैं कुछ करती हूँ. पहले तो तुम यहाँ आए. Okay, and और किसी का कोई question है तो you can please let me know. मैम कितनी ड्यूरेशन है इस कोर्स की? 1 month है रवि जी. तो मैम कार्ड्स का लेने की क्या करना है? हाँ जी कार्ड्स लेने की नीड है ना इसमें? कार्ड्स का देखिए मैम अपने एंड से मैं सब कुछ डिलीवर कर रही हूँ. इवन द कार्ड्स दैट आई नो अबाउट आई विल बी शेयरिंग विथ यू. अब ये आपके ऊपर है आपने लेना है. यू कैन गेट इन टच विथ सर और मैम तो वो आपकी हेल्प कर देंगे इन्हें प्रोक्योर करवाने में. ठीक है मैम, आई एम इंटरेस्टेड टू लर्न दिस. तो आप एनरोल करा ले बिकॉज आज के लिए तो देर आर सर्टन ऑफर्स ऑल्सो दैट आर देयर. टाइमिंग मैम? टाइमिंग वुड बी 11 to 1, सेम टाइमिंग जिस टाइमिंग पे हम आज कनेक्ट किए हैं यही टाइमिंग रहेंगे. वीकली क्लासेस है मैम? 2 times और 1 time? 2 times, Tuesday and Thursday. तो मैम वो हमारे कोर्सेज दूसरे भी तो चल रहे हैं ना? Tuesday Thursday पे कोई नहीं है मैम, क्लैश कोई नहीं कर रहा. Tuesday खत्म हो गया. हाँ, automatic writing था and we concluded that session and then now we are on set to start with the Zeebo symbols. मैम मैं अभी आपको कॉल करूँ, are you free after class or not? मैम I'll let you know. मैम ट्यूसडे और थर्सडे तो हमारा क्वांटम भी रहता है उसमें. मैम टाइम पीरियड सेम नहीं है, 11 to 1 और कोई क्लास नहीं होती है. हाँ 11 to 1 नहीं है लेकिन डेट से वो है, फिर लेडी को तो काम रहता है ना.
नहीं बिकॉज सी मैम आई एम सेइंग 11 टू 1 लेकिन जो कंटेंट डिलीवर करना होता है और एज फार एज क्वेरीज आर कंसर्न तो हमारा जो अभी तक का एक्सपीरियंस रहा है एट द मोस्ट बाय 12:30 क्लास फाइंड ऑफ हो जाती है तो आपके पास वो टाइम बचता है क्योंकि ऑलरेडी आई एम टेकिंग अप सेशंस मॉर्निंग के मेरे ही होते हैं ज्यादातर 11 टू 1 वाले एंड बाय 12:30 सेशन वाइंड ऑफ हो जाता है क्योंकि मुझे भी पता है उसके थोड़ी देर बाद क्वांटम है तो उतना टाइम गैप रहता है मैम देखते चलो बिकॉज यू हैव एन आवर हां जी सर मैडम वन क्वेश्चन ऑन द लाइटर साइड यस सर जिसने यस्टरडे जिन्होंने एनरोल किया है उनको भी फ्रीबी मिलेगा ना बिल्कुल सर हमारे पार्टिसिपेंट्स के लिए हमेशा ऑफर्स अवेलेबल रहते हैं मैम क्या ऑफर्स क्या है मैम एक्चुअली सर ने बताए थे कुछ कोर्सेज फ्री भी मतलब उसमें कुछ डिस्काउंटेड ऑफर्स थे कि कुछ कोर्सेज डिस्काउंटेड ऑफर्स पे ला रहे हैं तो उसके लिए आप एक बारी ग्रुप चेक कर लीजिएगा बिकॉज सर ने कहा था कि वो डिस्काउंट सारे ग्रुप पे पोस्ट कर देंगे या जो चीज भी बेनिफिशियल है आप लोगों के लिए उसे वो ग्रुप पे पोस्ट कर देंगे सो आई विल जस्ट रिक्वेस्ट सर कि वो आपको सारे ऑफर्स ग्रुप पे डाल दे सो दैट यू कैन गेट योरसेल्फ एनरोल्ड यू विल बी टीचिंग इन द ग्रुप में आया हां जी यू विल बी टीचिंग हाउ टू मेक ग्रेड ऑल अबाउट द ग्रेड यस मैम बिकॉज दैट इज कवर्ड इन द सेशन तो इसमें ग्रेड लिख के आया है लेकिन क्लियरिटी नहीं किया हुआ है कि क्या है चीज आई विल जस्ट चेक थ्रू इट वंस बिकॉज आई रियली हैड नो आइडिया ऑफर्स मैम ऑफर्स तो अभी नहीं आए ग्रुप पे ऑफर्स अभी नहीं आए हैं सर सेट सर वुड अपडेट दैट ओके मैम I'll just check and then I'll get that updated. Right. So any other queries regarding today's session? No, madam. Thank you very much for the session. So thank you everyone for joining. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Nice session. Very interesting. Thank you. Looking forward to thank join. You, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you so much for joining in. Okay. Thank you, ma'am. Thank you.